अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल गाइस। इस वीडियो में हम आपको 3 नुक्स बताएंगे जो सेल्फ से रिलेटेड होते हैं, गाड़ी की स्टार्टर मोटर से रिलेटेड। और तीनों आप किसी भी गाड़ी के सेल्फ में मसला आ रहा है खसूसन V2 में, तो इस छोटी सी वीडियो को देखने के बाद वो मसला हल कर सकेंगे। तो चलते हैं इस छोटी सी वीडियो की तरफ। तो यहाँ पर जो पहली प्रॉब्लम हमें आ रही होती है उसको हम हल करने की कोशिश करते हैं। तो ये देखें, अब मैंने सबसे पहले इसके अंदर जो है की को डबल इग्निशन दिया है। तो देखें, उसके बाद स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन टिक की आवाज़ आती है। तो अमूमन यही होता है कि इसके अंदर टिक की आवाज़ आ रही होती है और स्टार्ट नहीं हो रही होती है। देखें कि ये जब भी स्टार्ट कर रहे हैं टिक की आवाज़ आ रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही। तो इसके लिए आपने सबसे पहले इसको बंद कर देना है। उसके बाद आपने डैशबोर्ड के नीचे वाली साइड पर ये लगा होता है फ्यूज़ बॉक्स, इसका ऊपर वाला कवर आपने उतारना है। इसके पीछे सारी इन्फॉर्मेशन होती है जो जो जहाँ पर फ्यूज़ लगे होते हैं। तो इसमें ये 30 एम्पीयर का पावर वाला जो आपको 5वें नंबर पे ऊपर से नज़र आ रहा है वो है। तो ये ऊपर ये देख सकते हैं आप, ऊपर वाली लाइन में 5वें नंबर पे ये जो है 30 एम्पीयर का, इसको हम नोजल प्लास की मदद से बाहर की तरफ निकाल लेंगे। तो हमने इसको, आपके पास अगर वोल्ट मीटर है तो उसकी मदद से आप चेक कर सकते हैं पहले कि आया कि इसके वोल्टेज पूरे हैं क्या नहीं। देखें, इसकी कंटिन्यूटी मैंने चेक की है, ठीक है। तो इसके अंदर भी अब लगा के हम देख रहे हैं तो ये कंटिन्यूटी बिल्कुल ठीक है। इसका मतलब ये ठीक वर्किंग कार है। अगर आपके पास वोल्ट मीटर नहीं भी है तो आपने फिर भी परेशान नहीं होना। आपने ये एक टेस्टर ले लेना है या पथरी लेके इसके ऊपर वाली जो पथरियाँ 2 लगी हुई हैं इनको अच्छी तरह से साफ कर लेना है। बाज़ औक़ात इनके ऊपर कार्बन आ जाती होती है तो वो आप साफ कर लेंगे। तो ये देखें कि ये बिल्कुल साफ़ हो गया। इसको हम लगाते हैं और लगाने के बाद दोबारा हम इसको स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये मसला अभी हल नहीं हुआ। तो आपने ये करना है कि इसका बोनट खोल लेना है और इसके मैनिफोल्ड के पिछली साइड पे, ये नीचे वाली साइड पे ये इसका सेल्फ लगा होता है, सेल्फ मोटर जो होती है इसको स्टार्ट करने के लिए। तो आपने, दिखाता हूँ आपको, इसके ना लेफ्ट वाली साइड पे एक ग्रिप लगी होती है, ये वाली तार। ये या तो आपकी उतरी होती है, उस वजह से भी मसला हो जाता है। अगर नहीं उतरी लगी हुई है तो आपने इसको एक दफ़ा उतारना है और दोबारा फिर इसको उसी जगह पर लगा देना है। तो ये इसका ये होता है कि उसके ऊपर कार्बन आ जाती होती है तो उसकी वजह से भी मसला होता है। उसको देखते हैं स्टार्ट करके। तो इसका मतलब है गाइस, ये हमारा मसला यहाँ पर हल हो गया है। इसके ग्रिप में जो मसला था कि वो इसका ग्रिप जो है वो उसके ऊपर कोई कार्बन वगैरह लगी हुई थी तो वो हल हो गया। अब हम दूसरे मसले की तरफ जाते हैं। उसमें ये होता है कि आपका जब भी आप सर्फ देते हैं तो सर्फ जो वो उठा रही होती है लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही होती। ये देखें, जैसे मैं बार-बार इसको सलफ़ दे रहा हूँ तो सलफ़ यानी आएगी और लेकिन गाड़ी जो है वो स्टार्ट नहीं हो रही है। तो इस तरह का भी अगर मसला आ रहा हो तो ये भी सलफ़ से रिलेटेड मसला होता है, ये बैटरी का कोई मसला नहीं होता है। तो इसको भी हल करने के लिए आपने जो इसकी सेल्फ है उसके मोटर के लेफ्ट वाली साइड पे 2 टर्मिनल लगे होते हैं जिस तरह बैटरी के ऊपर लगे होते हैं। ये देखें, ये ऊपर वाला जो टर्मिनल है ये आपको नज़र आ ही रहा होगा। तो इस तक आपने जाना है, हालाँकि थोड़ा-सा मुश्किल होता है इस तक पहुँचना क्योंकि थोड़ा ऊपर वाली साइड पे पाइप लगे होते हैं। लेकिन आपने इस तक अपने चाहे फिंगर की मदद से इसको ऊपर-नीचे, ये जिस तरह मैं कर रहा हूँ इस तरह आपने करना है। और साथ ही आपने किसी अपने जानने वाले को कहना है कि वो जिसे गाड़ी स्टार्ट करनी आती है उसको कहना है गाड़ी स्टार्ट करे, तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। नहीं तो आपने, अगर कोई नहीं भी है तो आपने खुद ही इसको ऊपर-नीचे करना है जैसे ये मैं कर रहा हूँ। इसमें बाज़ का नमी आ जाती होती है या वही कार्बन आ जाती होती है। तो देखते हैं, अब इसको स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं। तो देखें, ये पहली सेल्फ में स्टार्ट हो गई है। तो ये भी मसला आपका इस तरह हल हो सकता है। अब मैं इसकी तीसरी जो प्रॉब्लम आ रही होती है उसके बारे में आपसे बात करता हूँ जो कि इसके अंदरूनी हिस्सों की जो है खराबी के मुताबिक होता है। उसके लिए आपने इसको खोल के बाहर निकालना होता है। इसके इस साइड पे, राइट वाली साइड पे ना स्टड लगे होते हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये इस तरह के स्टड लगे होते हैं, एक राइट और लेफ्ट साइड पे। आपने इनको जो है 10 नंबर गोटी की मदद से खोल लेना है और आराम से खुल जाते होते हैं। तो उसके बाद ये आपके बाहर आ जाएगी सेल्फ। तो इसकी ये देखिए, ये गिरारी आपको नजर आ रही है। ये गिरारी जो है ये घिस जाती होती है और उसकी वजह से जब भी स्टार्ट करते हैं तो ठिस करके आवाज़ आती होती है। तो आपको ये एक्सपीरियंस हुआ होगा। ज़्यादातर V2 में ये मसला होता है कि इसकी गरारी जो बहुत जल्दी से खराब हो जाती है। इसकी गरारी के जो दंदे वो घिस जाते हैं, जैसे कि आपको नज़र भी आ रहा है। और ये फ्लाई व्हील के ऊपर ना फिसलना शुरू हो जाती है, उस वजह से ठिस करके आवाज़ आती है और स्टार्ट नहीं होती है। इसके अलावा आपने इसकी जो दो टर्मिनल है इनको भी साफ कर सकते हैं और ऊपर इधर ग्रिप जो लगती है इसको भी आप रेक मार से साफ कर सकते हैं। और अगर तार टूटी है तो उसको भी आप रिपेयर करवा सकते होते हैं। तो अमूमन ये मसला हल हो जाता होता है। और इसमें यही मसला आ रहा होता है कि इसकी गरारी जो है वो फिसलने शुरू हो जाती है। ये देखें, जैसे स्टार्ट करते हैं इसको तो इसको ये घुमाने में मदद करती है, ये फ्लाई व्हील को ऊपर वाले को। अगर ये इसमें कोई खराबी होगी,
इसके ये दंदे ऊपर वाले ये घिसे होंगे, तो ज़ाहिर-सी बात है कि ये इसको पूरी तरह सही तरह घुमा नहीं सकेगी और ये जिस तरह एक लूज़ चीज़ होती है, वो फिसल जाती होती है, तो वो फिसलती है, तो ऊपर वाला जो फ्लाई व्हील वो नहीं स्टार्ट हो रहा होता। नीचे से चाहे ये घूम रही हो, लेकिन फ्लाई व्हील जो इंजन को स्टार्ट करने के लिए होता है, वो नहीं होता। अच्छा, गिरारी के अलावा भी इसमें मसला आ जाता होता है, जिसे भी हम चेक भी कर सकते हैं। तो उसके लिए ये होता है कि बाज़ का इसके अंदर जो जो पार्ट्स इसके होते हैं, जिस तरह इसके ब्रुशेज़ होती हैं, उसमें भी मसला आ सकता है। और इसके अलावा इसके जो साइड पे जो सोलेनॉइड जिसको कुकी कहते होते हैं पंजाबी में, उसमें भी मसला आता है। तो उसको चेक करने का यही तरीका होता है कि आपने बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के ऊपर आपने इसको रख लेना सेल्फ को और पॉजिटिव टर्मिनल के साथ आपने इसका लीड लगानी है, इसको स्टार्ट करने की कोशिश करनी। अब देखें इस केस में ये कभी स्टार्ट होती है, कभी नहीं होती, यानी कभी ये स्पार्क पकड़ती है या कभी स्पार्क नहीं पकड़ती। तो इसके लिए हम इसके ऊपर वाले नट खोल लेंगे और इसके बाहर ये ब्रुशेज़ आ गए हैं। इसकी तार को जो है वो निकालने के लिए आप साइड से इसको खोल सकते हैं नट को और ये बाहर आ जाता है। अब इसकी हालत दिखाते हैं आपको कि काफ़ी ज़्यादा ये घिस चुके हैं ब्रुशेज़ इसके। ये देखें, इसको पंजाबी में बुशें भी कहते होते हैं। तो ये आपके सामने ही है कि काफ़ी ज़्यादा इनकी वेयर एंड टेयर हो चुकी है, काफ़ी ये घिस चुके हुए हैं। ये घिसने की वजह से पूरी तरह ग्रिप नहीं कर रहे होते और इस तरह ये स्पार्क जो है वो पूरा नहीं बना रहे होते। तो इसको आप चेंज कर सकते हैं और ये 700-800 रुपए का मार्केट से इस तरह के आपको जापानी जो है वो विट्स के मिल जाएँगे। FAW-V2 में जो है ना वो विट्स के लगते होते हैं। अच्छा, इसमें चाइना वाले भी मिलते होते हैं, लेकिन आपने काबली वाले ही लेने हैं, क्योंकि वो आपके 5-7 साल आराम से निकाल देंगे और दोबारा बार-बार मसला नहीं आपको आएगा। अच्छा, उसके बाद आपने इसकी अच्छी तरह से फिटिंग करवा लेनी है और इसके अलावा इसके और भी पार्ट्स की जो है चेकिंग करवा लेनी है मौके के ऊपर ही, और ताकि कोई अगर और भी मसला आ रहा है तो वो आपने सही करवा लेना है। ये देखें, इसका ऊपर कवर लगा के और इसके ऊपर दोनों स्टड लगा दिए हैं, राइट और लेफ्ट वाले। उसके बाद इसकी चेकिंग कर लेते हैं कि अच्छी तरह ये देखें ये वर्किंग में है, कोई इसमें किसी किस्म का मसला नहीं लग रहा। अगर कोई लग भी रहा हो तो वो भी ठीक करवा देते हैं। जैसे कि ये इसकी कुगी होती है, इसमें भी अमूमन मसला आ जाता होता है और जिसको सोलेनॉइड इंग्लिश में कहते हैं। तो ये ऊपर वाली साइड पे जो लगी होती है, तो ये भी अगर ख़राब हो जाए, ये भी आपने काबली ले लेनी है, सेम इसी तरह की ले जानी है। जैसे कि ये 2 आपको FAW-V2 के मुख्तलिफ किस्म के नज़र आ रहे हैं, दोनों ही लग जाते होते हैं। तो इसके अलावा आपको और भी कोई इंटरनल पार्ट में कोई मसला हो तो ये आपको सारे पार्ट्स जो हैं वो मिल जाते होते हैं बाज़ार से और सस्ते ही मिल जाते होते हैं। तो हमने अपना मसला जो है वो हल कर लिया, अब स्टार्ट करते हैं इसे। ये देखिए, पहली ही सेल्फ में अब गाड़ी स्टार्ट हो गई है। तो इस तरह का कोई भी अगर आपको सेल्फ के रिलेटेड मसला है तो आप ठीक कर सकते हैं। मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और FAW-V2 से रिलेटेड ऐसी मज़ीद वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, बाय बाय।